कैलाश मूड और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल स्टेटस कैलाश मूड। दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं पंकज आपको रोशनी ने याद किया, प्लीज़ फ़ोन उठाओ। इस तरह की रिंगटोन है वो आपको बना कर दिखाऊँ, जो मेरे वीडियो के नीचे कमेंट आया था कि भाई मेरे नाम की रिंगटोन बनाओ। तो ये देखो पंकज जेड रोशनी नाम का रिंगटोन चाहिए। तो उस भाई की मैंने आज इस वीडियो के अंदर रिंगटोन है वो बनाने के बारे में सिखाया। आप इस वीडियो के एंड तक वॉच करते हो तो आपको पता चल जाएगा कि रिंगटोन है वो मैं कैसे बनाता हूँ। तो चलो मैं आपको पंकज आपको रोशनी ने याद किया, प्लीज़ फ़ोन उठाओ। इस तरह की रिंगटोन है बनाता हूँ। तो इस तरह की रिंगटोन बनाने के लिए सबसे आपको अपने प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर में सर्च करना है काइन मास्टर। चलो मैं आप ये काइन मास्टर सर्च करने के बाद ये आ जाएगा, इसको आपको ओपन करना है। इसको यहाँ से मैंने तो इंस्टॉल किया हुआ है, आपको इंस्टॉल कर लेना है। चलो मैं इसको ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद चलो मैं काइन मास्टर सॉफ्टवेयर में आ चुका हूँ। अभी आपको क्या करना है, रिंगटोन बनाना है। सबसे पहले आपको प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद 16:9 पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। फिर ऊपर मीडिया के ऑप्शन पर जाना है। फिर आपको बैकग्राउंड पर आपको एक सबसे पहले बैकग्राउंड ले लेना है। चलो मैं ये बैकग्राउंड ले लेता हूँ, आप कोई सा भी एक बैकग्राउंड है वो ले लेना है। फिर इसकी बैकग्राउंड की सीमा है वो आपको 28 सेकंड की रखा देनी, क्योंकि रिंगटोन की सीमा है वो 28 सेकंड की होती है। फिर आपको बैकग्राउंड जो म्यूजिक लेना है। चलो कौन सा लोगे, चलो मैं म्यूजिक है वो कोई सा भी एक ले लेता हूँ। चलो मैंने ये बैकग्राउंड म्यूजिक है वो ले लिया। इसकी सीमा आपको जो भी बैकग्राउंड म्यूजिक लेते हो उसकी सीमा आपको 34 से 37 या 38 के बीच ही लगनी है, और नीचे से पिच है वो 1 कर देना है। और फिर आपको एक क्लिप लेनी है। पंकज आपको रोशनी ने याद किया है, प्लीज फोन उठा। ये क्लिप आपको ले लेनी है। इसकी क्लिप की सीमा आपको 200 कर देनी है। ये क्लिप है आपको बना लेनी है अपने फ़ोन से। फ़ोन से कैसे बनती है वो आपको मैं बता दूँगा। चलो ये आपको क्लिप अगर नहीं मिलती है तो आप मेरे वीडियो के नीचे कमेंट भी कर सकते हो, आपकी रिंगटोन बना लूँगा। फिर आपको इसको डुप्लीकेट है वो कर लेना है। डुप्लीकेट करने के बाद डुप्लीकेट फाइल है इसकी आपको बना लेनी है। चलो मैं इसकी डुप्लीकेट फाइल है वो बना लेता हूँ। चलो मैंने इसकी डुप्लीकेट फाइल है वो बना लिया है। डुप्लीकेट फाइलें बनाने के बाद आपको क्या करना है मैं अभी सुनाता हूँ। पंकज आपको रोशनी ने याद किया है, प्लीज फोन उठाओ। पंकज आपको रोशनी ने याद किया है, प्लीज फोन उठाओ। तो रिंगटोन है वो कैसी बनी दोस्तों। फिर आपको क्या करना है, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ से उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद 360 कर देना है। फिर आपको इसको एक्सपोर्ट कर लेना है अपने फ़ोन के अंदर। एक्सपोर्ट करने के बाद इसकी MP3 आपको अलग निकालनी है। तो दोस्तों इस तरह मैं रिंगटोन है वो बनाई है पंकज और रोशनी की। तो दोस्तों इस तरह की आपको रिंगटोन चाहिए तो आप मेरे वीडियो के नीचे कमेंट भी कर सकते हो। तो यह वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।